मुझे छोड़ो। गाइस, मैं पहाड़ों के एक पुराने गांव जा रहा हूँ। लोग कहते हैं वहाँ की आवाज वापस नहीं आती। फाइंड आउट इफ दैट्स रियल और जस्ट माउंटेन मिथ। ये रास्ता कुछ ज्यादा ही चुप है। मैन, खुद बजी। कोई था क्या यहाँ? ये हवा नहीं हो सकती। कौन है? ये आवाज मेरी नहीं है। किसकी है? कौन है पीछे? ये मेरी हरकतें डिले हो रही है। कैमरा स्लो नहीं है। ये मुस्कुराए पर मैंने तो नहीं किया। सुबह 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 सुबह, कौन बोल रहा है मेरा नाम? मुझे छोड़ो। सुबह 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 এখন তুই হুকুম জয় গেলে